एंटी कोल्ड टेबलेट चेस्ट एंड कोल्ड उपयोग कॉमन कोल्ड जुकाम में होने वाले सर दर्द, खांसी, नाक बहना, बुखार, थकान, गला खराब होने पर। इसके साथ ही सर दर्द और सूखी खांसी के अंदर एलर्जिक राइनाइटिस की समस्या में डोज वयस्क व्यक्ति में सुबह शाम एक एक टेबलेट खाना खाने के बाद। सिट्रिजिन एक एंटीहिस्टामिनिक होता है। पैरासिटामोल दर्द और बुखार को कम करता है। फिनाइलेफ्रिन बंद नाक को खोलता है। साइड इफेक्ट नोजिया, वोमिटिंग, डिजीनेस, मुंह सूखना। चैनल पे पूरा वीडियो देख के सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।